हकीम साहब, एक खांसी हमें लगती है जब मौसम चेंज हो रहा होता है, एक काली खांसी होती है, इसके हवाले से थोड़ा सा बता दें कि काली खांसी और दूसरी में क्या फ़र्क होता है और इसका इलाज किस तरह से किया जा सकता है। अच्छा, ये जो वेदर चेंज होने से या मौसमी खांसी से कहते हैं, ये तो मौसम के चेंज होने से होती है। जो आप काली खांसी की बात कर रहे हैं तो ये क्रॉनिक डिजीज़ है, यानी ये आपकी फेफड़ों के अंदर इन्फेक्शन हो जाता है, स्वेलिंग हो जाती है, जिससे आपकी जो सांस वाली नाली है वहाँ पे भी बलगम रेशा जमा हो जाता है, बंद हो जाता है, जिससे आपको सांस लेने में भी प्रॉब्लम होती है, आपको जो है ना गले में भी दर्द होती है, और बलगम जो है ना वो कभी सफ़ेद रंग की आती है या कभी आपको पीले रंग की आती है, या खांसते खांसते आप बहुत सारे बच्चे उल्टी वॉमिट या क्या कर देते हैं, बलगम बाहर से मुंह से निकाल देते हैं। तो ऐसे मरीज़ों के लिए जो है ना जो बेहतरीन टोटका है इंशाल्लाह हम आपको बताएंगे, जिससे ये काली खांसी मुश्किल तौर पे ठीक हो जाएगी। तो क्या नुस्खा है वो और घर में किस तरह से तैयार किया जा सकता है? देखिए जी, ऐसे जितने भी बच्चे हैं या बड़े हैं बूढ़े हैं जिनको काली खांसी है, ऐसी खांसी है जिससे सांस लेने से जो है ना सीटी की आवाज़ आती है, सांस लेने से तकलीफ़ होती है, या ऐसे बच्चे जो खांसते खांसते उल्टी कर देते हैं, बलगम को बाहर निकाल देते हैं, उसके लिए बेहतरीन जो नुस्खा है ना वो मुलट्ठी है। ये सदियों से आजमूदा है। मुलट्ठी आप किसी भी पंसार स्टोर से ले लें, सिर्फ ये अकेली ही काफ़ी है। मुलट्ठी ले लें, इसका तकरीबन कोई 2 इंच जितना टुकड़ा लें, इसको 1 कप पानी के अंदर अच्छी तरह उबालें, और जो पानी इसमें मीठा डालने की भी ज़रूरत नहीं होती क्योंकि मुलट्ठी मीठी होती है। तो ये सुबह दोपहर शाम बच्चे बूढ़े जवान इसको इस्तेमाल करना शुरू कर दें, इंशाल्लाह आपकी जो खांसी है जिसे आप काली खांसी कहते हैं इंशाल्लाह ठीक हो जाएगी।